श्योर कि आपको ये पैरट्स का सच नहीं पता होगा। यस गाइस, मैं बात कर रहा हूँ ये पैरट्स की जो बहुत भोले होते हैं, ऐसा हमें लगता है। ये भोले से दिखने वाले पैरट्स हमारी मिमिक्री कर सकते हैं, और वो भी अलग अलग आवाज़ों में। और कई पैरट्स तो हमारे से भी अच्छी मिमिक्री कर सकते हैं। और यही नहीं, ये छोटे से पैरट्स 80 साल से भी ज़्यादा जी सकते हैं, और ये अल्ट्रावायलेट रेस को भी देख सकते हैं। तो भाई मेरा तो सिर दुखने लग गया ये सुन के, मैं तो जुला सोने। और मैं भी। तो आप तब तक इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलता हूँ किसी नई वीडियो के साथ। टेक केयर, गुड बाय।